लंबे समय से खांसी हो रही हो, ठीक ना हो रही हो, तो उसको आप घर पे 2-3 दिन में ही ठीक कैसे कर सकते हो। यदि आपने कई सारे दवाइयाँ भी खा के ट्राई कर ली हो और आपकी खांसी ठीक ना हो रही हो, उसको घर पे मात्र इन 2 चीज़ों से कैसे ठीक कर सकते हो। तो ये जो कि इस दवाई घरेलू दवाई बनाने के लिए सबसे पहले हमने ले लेना है थोड़ा सा दालचीनी पाउडर और शहद। 1 चम्मच शहद में 1 चुटकी दालचीनी पाउडर को मिक्स कर लेना है और इसको डेली 1 चम्मच खाना है। खाने के बाद उसके बाद देखना 3 दिन में खांसी गायब हो जाएगी। जिसको भी खांसी हो रही हो इस वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।